टिकट गई रात के 11-12 बजे। 10 बजे के बाद चेकिंग मना होती है। 10 बजे के बाद टिकट चेक करना ना होता है। कमर्शियल सर्कुलर है। सर्कुलर पढ़ा है या सिर्फ सुना है? इस सर्कुलर में लिखा है रिजर्व कोच में नॉर्मली सुबह 6 बजे से रात 10 बजे तक टिकट चेकिंग होनी चाहिए। नॉर्मली गाइडलाइन है, पूरा प्रतिबंध नहीं। जरूरत होने पर मैं रात में भी टिकट चेक कर सकता हूं। मतलब इलीगल नहीं था। कानून को आधा मत जानिए, पूरा समझिए। ऐसे ही और लीगल अपडेट्स के लिए फॉलो करें किस्से कचहरी के।